राम राम भाई सबने। हमारे पास आज बुलेट इलेक्ट्रा है। आज इसके साइलेंसर का टेस्ट कराएंगे और यह पुराना मॉडल है, उल्टे पंजे की है और आप तो दिखाऊंगा, वीडियो में आगे बने रहियो। तो यह भाई वो बुलेट इलेक्ट्रा रॉयल इनफील्ड उल्टे पंजे की भाई, पुराना मॉडल है। यार मुना भी रहा कौन सा मॉडल है। इसका साइलेंसर आप तो टेस्ट करके दिखावांगे आज। इसके साइलेंसर में तूड़ी भर के देखेंगे। ठीक है, सही है। क्यों ना ले सकूं? ना वो खड़ी वो तो सुधरवाई ना। अरे या ना ले सकूं क्या? मैंने बता तू है लोया ही करूंगा और क्या करूंगा। ए बाबा लोया करूंगा या मोटरसाइकिल ले ली मैंने। सही है लीला आ गया भाई, ये हमारी वीडियो बनवा वो दिले। चल भाई इसके साइलेंसर में तूड़ी भर यात्रा इसमें भरी थी तो नया चब डीलक्स में इसमें भरवा होगा। हाँ इसमें भर के देखेंगे यार। तब तो ना हो रहा साइलेंसर इतना ना, सुनिए वो टाइम है। ठोक का भरनी है। हाँ ठोक का भर यार, जीत रहा है चब डीलक्स में भरी थी कभी ठोक का। डंडा ले पान से लिया कुछ भी लिया। यो ही तोड़ ले पकाने को। छोटा ही तोड़ ले, घना बड़े की जरूरत ना है। अरे इतना भारी क्यों तोड़ा है, हल्का तोड़ लेने। भारी तेरा भी होता है तोड़ने का। कर ले तू। एक बार ही भगा देगी। जब तो कह रहा हूँ ढंग तो डाली। डंडा ही टूट गया। अच्छी ठोक दी तने है ना। ठीक है तो ठुक गई। इस हंडी में गया थोड़ी सारी। ठोक दी देख बढ़िया डाल। ठीक है ठोक दी, बढ़िया डाल ठोक दी। मत कर भाई पूरा भर रहा है। दोबारा वो पहले ठीक है कर लेते हैं। तुम दुनिया का नहीं कर दो, पूरा भर रखा है। डंडे चेक करेंगे ना बढ़िया तरीका भारत भाई। ऐसे पूरा तो भर रखो है। भाई थोड़ा कम भर रखा था भाई ने, पर हम भराएंगे फिर तो कोई दिक्कत नहीं है। के भाई हो के सोदा सर है। भाई थोड़ा इसमें कम ठोक का भर रखा था, तो हम भराएंगे। बंद कर दो। लो भाई चलो इसमें
जाना है तो। राम राम भाई सबने, वीडियो तो आपने देख ही ली होगी। वीडियो कैसी लगी कमेंट करियो, वीडियो ने लाइक करियो, चैनल ने सब्सक्राइब करियो। राम राम भाई।